नमस्ते दोस्तों, अर्डित गोल्ड में आपका स्वागत करता हूं। स्वास्थ्य संबंधी चर्चा के अंदर आज मैं होम्योपैथिक के अंदर आपको श्वास संबंधी कोई भी बीमारी, खांसी, जुखाम, इन्फ्लुएंजा, निमोनिया, दमा, जो श्वास से संबंधित जो भी रोग है उनकी एक महान उपकारी दवा जो मैं आपको बताऊंगा। और खुशी ये है कि वो दवा भारतीय है और अडुसा से बनी हुई है। अडुसा क्या है इसका परिचय मैं आपको बाद में दूंगा। सबसे पहले स्लाइड सामने करता हूं और होम्योपैथिक में इसके क्या गुण हैं ये मैं आपको बताता हूं। सबसे पहले स्लाइड देखिए आप। हाँ, इसको होम्योपैथिक में जस्टिसिया ए यानी जस्टिसिया अद्दो टोटा के नाम से पुकारा जाता है, क्योंकि इसमें 2-3 दवाइयां हैं, लेकिन मुख्यतः एक ही ये काम आती है, जस्टिसिया ए। ये थरियक्स भी काम करती है, दिन में 3-4 बार दो, आधे कप पानी में 3-3 ड्रॉप, और 30 पोटेंशियम में भी दिन में 3-4 दफे दो, आधे कप पानी के अंदर। ये सूखी खांसी को भी ठीक करती है और गीली खांसी को भी ठीक करती है। और इसका अगर पोटेंसी नहीं मिलती है तो इसका मदर टिंचर वो भी दिन में 3 और 4-5 दफे देने से, आधे कप पानी में 10-10 ड्रॉप देने से हर तरह के श्वास संबंधी जो रोग होते हैं वो ठीक इससे होते हैं। अंग्रेज यहाँ से चले गए और वो जाते जाते क्या कह गए हैं जस्टिसिया के लिए, यानी कि इसको हिंदी में कहते हैं अडुसा। ये एक इस देश का अपना दुर्भाग्य है कि इस देश के अंदर अडुसा इतना पैदा होता है कि आप रोज एक ट्रक भर सकते हैं, लेकिन वो यूं ही पैदा होता है और यूं ही खत्म हो जाता है। उसका जितना उपयोग होना चाहिए 2% भी नहीं होता, 2% भी। और यही पौधा अगर विदेश के अंदर हो तो वो अब तक इसको सिर आंखों पे बिठा लेते। विदेशी कह गए हैं कि जिस देश के अंदर अडुसा है उस देश के अंदर टीबी का क्या काम। ये इतनी ऊंची लैंग्वेज वो कह के गए हैं कि जिस देश में अडुसा पैदा होता है यानी जस्टिसिया पैदा होता है उस देश में टीबी का क्या काम। यानी कि टीबी का मतलब बड़े से बड़ा रोग हो गया तो छोटी मोटी बीमारियां, सांस संबंधी खांसी जुकाम तो यूं ठीक होते हैं। तो इसका मैं आपको पहले होम्योपैथिक में प्रयोग बताऊंगा, उसके बाद कुछ मैं इसके आपको घरेलू टिप्स भी दूंगा। होम्योपैथिक के अंदर जस्टिसिया ये हर तरह की श्वास यंत्र की बीमारी की उत्कृष्ट मेडिसिन है, इसमें कोई संदेह नहीं। सर्दी, खांसी, ब्रोंकाइटिस, निमोनिया और टीबी की प्रथम अवस्था, यानी कि आपकी सर्दी पुरानी हो जाए तब नहीं, प्रथम अवस्था सर्दी, खांसी, ब्रोंकाइटिस, निमोनिया और टीबी, इनकी प्रथम अवस्था अगर है तो इसको देने से लाभ होता है और रोगी ठीक हो जाता है। इसके अलावा रक्त पित्त, बुखार और स्वर भंग यानी कि गला बैठना, इन्फ्लुएंजा और इन्फ्लुएंजा के बाद में जो खांसी आती है उस तक को भी ये ठीक करता है। इसका जो अगला लक्षण है वो ये कि हर साल, ये सामने सर्दियां आने वाली है तो बहुत से बच्चों को, बहुत से बड़ों को हर साल सर्दी आते ही खांसी होती है। उनकी ये एक पेटेंट दवा है जस्टिसिया। और छोटे बच्चों के लिए अब मैं बताऊंगा, ये बड़ी काम की चीज है। छोटे बच्चों की हुपिंग खांसी में जहां पर खांसते खांसते जैसे बच्चे का दम ही अटक जाता है, शरीर मानो कड़ा हो जाता है, शरीर का रंग नीला धारण करता है, उल्टी होती है, वहां इसका प्रयोग करना चाहिए। छोटे बच्चे के छाती में सर्दी भरी होती है, गले में दर्द दर्द का शब्द होता है, किंतु खांसने पर मामूली सी सर्दी निकलती है। ये लक्षण रहने पर इसका प्रयोग करने से
छोटे बच्चे को आराम मिलता है। और इसका जो रोगी होता है जस्टिसिया का, उसके मानसिक जो लक्षण होते हैं कि वो थोड़े सी बात में गुस्सा हो जाता है और उसका मिजाज ठीक नहीं रहता। तो कुल मिला के ये सूखी खांसी की भी औषधि है और गीली खांसी की भी औषधि है। होम्योपैथिक के अंदर आज जस्टिसिया, अब जैसे कोई सूखी खांसी है तो कितनी तरह की ब्राइनिया में भी सूखी खांसी होती है और भी कई दवाओं में होती है। गीली खांसी एंटीमटाट में भी होती है, हिपर में भी होती है। तो जैसे ही खांसी होती है तो सबसे पहले सूखी होती है, वो बिगड़ने के बाद भारी हो जाती है खांसी, कफ पैदा हो जाता है। तो सबसे पहले जस्टिसिया 30 पावर में मैं काम में लेता हूँ। इसकी रोज की 3 खुराक 4-5 दिन देने से सूखी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाती है। और जिनको प्राय सूखी ही खांसी है उनको तो ये लाभ करेगी ही करेगी। ये 30 पोटेंसी में मैंने काम में ली। छोटे बच्चों के लिए आप 30 पोटेंसी के 2 ड्रॉप शहद में डाल करके दे सकते हैं, अथवा 3-3, 4-4 बूंद इसका मदर टिंचर छोटे बच्चों को दिन के अंदर थोड़ी सी चीनी कप इसमें चम्मच में डाल के, पानी में डाल के, इस तरह दिन में 3-4 दफे छोटे बच्चों को दी जा सकती है। ये एक ऐसी दवा है जिसके लिए मैं नहीं कहूँगा कि इसको लेते ही रहें। जो खांसी जुखाम जो है ये ठीक होते ही दवा बंद कर दें, ये लंबे लेने की दवा नहीं है। अब मैं आपको इसके घरेलू प्रयोग बताता हूँ। आयुर्वेद के अंदर संस्कृत में इसको वासा कहते हैं और इसका एक बनता है आयुर्वेद के अंदर, एक इसका प्रयोग बनता है, उसको वासा अवले के नाम से पुकारा जाता है। हर तरह की पुरानी खांसी, दमा और कई श्वास तंत्र के जो रोग होते हैं तो वासा आंवले एक च्यवनप्राश की तरह होता है, उसको लाके थोड़ा थोड़ा दिन में 3 बार चाटने से आराम मिल जाता है। और इसके अलावा एलोपैथिक के अंदर इसकी इतनी पेटेंट दवाइयां बना दी, कोई भी आयुर्वेद और एलोपैथिक इनमें कोई भी खांसी की ऐसी दवा नहीं जिसके अंदर जस्टिसिया यानी कि अडुसा का प्रयोग न हुआ हो। ये इतनी बेहतरीन चीज, मैं इधर घूमने जाता हूँ तो पहाड़ के दोनों साइडों के ऊपर, मैं मोटरसाइकिल पे रहता हूँ, पहाड़ के दोनों साइडों के ऊपर इतना अडुसा है और ये 12 ही महीना रहता है। एक भगवान की अद्भुत देन है, लेकिन कोई काम में नहीं लेते, ये देश का दुर्भाग्य है। हाँ, घरेलू चिकित्सा में, अब ये तो होम्योपैथी का मैंने बता दिया, अब मैं घरेलू में इसका अडुसा का बताता हूँ आपको कि घरेलू चिकित्सा में इसकी छाल और पत्ते ये ग्रस्त लोग काम में लेते हैं। वासक सिरप भी इसी का ही बनता है। और पानी के अंदर गंदगी पैदा हो जाती है, बीमारी जब फैलती है, तो इसको पत्तों को उबाल करके और पानी के अंदर थोड़ा सा उसका पानी डाल दें तो वो जो रोग के जीवाणु हैं वो नष्ट हो जाते हैं उस पानी को पीने से। इसकी सूखी पत्तियों को यानी कि इसकी पत्तियां ला करके सूखा करके और उनका चूरा बना लें, और चूरा बना के या तो उसको हुक्के के अंदर पीवें अथवा चिलम भर के पीवें। तो जिनको दमा उठता है वो दिन में इसकी 2-3 चिलम पी लेंगे तो उनका सांस उठना बंद होगा और चिलम पीते ही तुरंत आराम आएगा। इसकी सूखी छाल का 10 से 12 ग्रेन शहद के साथ खिलाने से ब्रोंकाइटिस ठीक होती है और सरलता से कफ निकल जाता है। इसकी छाल पत्ता उबाल कर उसमें जहां दर्द हो वात का तो वहां इसका सेक करने से वात का दर्द कम हो जाता है और जहां वात की वजह से सूजन है वो भी ठीक हो जाती है। जो एनीमिक होते हैं, रक्तहीन, तो उनकी सूजन में भी इसके पत्ते का वेद लोग काम में लेते हैं छिकाव करके, यानी कि ये वात व्याधि को भी ठीक करता है।
अड़ूसा, इसका जो मूल चूर्ण है ये मलेरिया को भी ठीक करता है। इसके पत्ते के रस से लूज मोशन, रक्ता अतिसार, दस्त के साथ खून आना इत्यादि, बुखार और बुखार के साथ अदम्य प्यास, तो इसके पत्तों को रस से देने से ये सब रोग भी ठीक होते हैं। और इसके अलावा अगर मैं अड़ूसा पे बोलूँगा तो बहुत समय लगेगा, इसमें बहुत गुण है, इसके अलावा भी मुख्य बताया। अब मैं आपको इसका एक जो विशेष प्रयोग है जो मैं बरसों से करता आ रहा हूँ, मेरी बात को अगर जो वीडियो सुनेंगे वो लाभ में रहेंगे, वो मैं अपना अनुभव बताता हूँ। इसके 12 महीना फूल आते हैं और इसको संस्कृत के अंदर वासाबी कहते हैं, अड़ूसा भी कहते हैं। और इसका जो फूल होता है इसको व्याघ्र मुखा कहते हैं, यानी कि शेर का जिस तरह मुंह फटा हुआ होता है ना, इस तरह से इसका जो सफेद फूल होता है उसका मुंह यूं शेर का मुंह फटा हुआ हो, ऐसे ये आकृति होती है। तो इसके फूल सिर्फ किसी आदमी को कह करके कुछ लेबर का पैसा दे करके इसके फूलों को आप इकट्ठा करवा लें, कम से कम 200-300 ग्राम फूल इसके इकट्ठे करवा लें, ओनली फूल और कोई चीज नहीं। उन फूलों को जिस तरह गुलकंद बनाते हैं उस तरीके से उनकी गुलकंद बना लें और गुलकंद बना करके और रख दें, वो फिर खराब नहीं होती। तो जिनको हार्ट की प्रॉब्लम, जिनको दमा की प्रॉब्लम, तो रोज ये रस निकालना करना ये एक हेडेक हो जाती है आदमी के लिए। तो उस गुलकंद का प्रयोग सुबह और दोपहर रात को आधा आधा एक एक चम्मच यूं, बड़ी टेस्टी होती है। खाने से हृदय के कई रोग ठीक होते हैं, फेफड़े मजबूत होते हैं, छोटे बच्चों को चटाने से उनका शरीर बलिष्ठ बनता है और इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं। इसकी गुलकंद बनाइए, इसके फूल आप जितने चाहें, अड़ूसे के फूल जिसको चाहिए वो मेरे पास आ जाए, मैं उसको पूरा कह दूंगा ये पहाड़ी तेरा है, और तुम्हारी इच्छा हो जितने फूल इसके ले लो। हाँ, ये जरूर है कि जहाँ रेतीली जगह है वहाँ ये पौधा कम पैदा होता है, और जहाँ पठारी जगह है तो खूब अड़ूसा पैदा होता है। अरे इसको क्यों नहीं काम में लेते, इसकी जड़ काम में आती है, इसका पत्ता काम में आता है, इसकी टहनी काम में आती है, इसके फूलों का मैंने अभी प्रयोग बताया। इसके फूलों की गुलकंद खाने से हृदय रोग ठीक होता है, कोलेस्ट्रॉल कम होता है, बीपी कम होता है, और खांसी और गले के कई रोग इससे ठीक होते हैं। दोस्तों, वीडियो काफ़ी बड़ा हो चुका, अब मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा और मैं आपको यही कहूँगा, आप होम्योपैथी के अंदर सर्दी खांसी होते ही जस्टिसिया 30 दिन में 3 बार आप लें, अथवा इसका मदर टिंचर 15-15 बूंद दिन में 3-4 बार, आप 1 हफ्ता 10 दिन 15 दिन इसको ले सकते हैं। रोग ठीक होने के साथ इसे बंद कर दें। मेरा वीडियो अच्छा लगे सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक्स।